किस शहर को गोल्डन सिटी कहा जाता है? ऑप्शन ए है अमृतसर, ऑप्शन बी है जयपुर, ऑप्शन सी है जोधपुर, ऑप्शन डी है जालंधर। क्या आप जानते हैं तो कमेंट करें। अगर आप भी इंडिया से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अमृतसर।